एकोनाइट की खूबी है वो दिल की बीमारियों में असर करता है यह अजीब बात है कि बावजूद इसके कि हाथ है और दिल की बीमारी एक लंबी यानी मुजमूल बीमारी कहलाती है मगर दिल की बीमारियों में एकोनाइट का बहुत अच्छा असर है और ये जो नुस्खा है ये हजरत मुस्लिम मऊद से मैंने सीखा था बरह राश नहीं यानी मुझे मेरी वालदा छोटी में उमदीन ने बताया था कि मुस्लिम आउट एकोनाइट और क्रेटेगस को मिलाकर दिया करते थे और मैंने भी इस्तेमाल करके देखा है अच्छा मुफीद पाया है लेकिन इस सूरत में एकोनाइट मदर टिंक्चर में बजाय इसके पोटेंसी बनाई जाए मदर टिंक्चर में क्रेटेगस के साथ मिलाकर जो एक दिल का बहुत अच्छा टॉनिक है होम्योपैथिक टॉनिक वो मदर टिंक्चर में हम मिलता है इन दोनों को इस तरह मिलाएं कि आठ दस कतरे उसके क्रेटिकस के लें और सिर्फ एक दो कतरे एक्ोनाइट के मिलाएं और फिर उसको डायलूट करके दें एकोनाइट की पोटेंसी भी शक्ना बनाएं लेकिन एक एक कतरा भी थोड़ा सा डेल्यूट करके फिर डालें उसमें तो फिर अल्लाह के फर्ज से वो काफ़ी मुफीद रहता है मगर ज़्यादा मेदार में खतरनाक भी हो सकता है इसलिए उसे एहतियात करनी चाहिए ऐसा मरीज जिसको दिल के धड़कने की मुस्तकिल बीमारी हो और जिसका ताल्लुक़ अमूमन मैदे से होता है उसमें एकोनाइट बहुत अच्छी है कई दफ़ा मैदे में हवाओं की वजह से असाबी कमज़ोरी की वजह से एक आदमी का दिल बहुत धड़कता है उसकी धड़कन में शदत पाई जाती है सर रखता है सराने पे, तो धक धक की आवाज़ें आती हैं और नींद भी नहीं आती बाफ़ा ये इस तरह भी पैदा होती है बीमारी कि एक आदमी को किसी चीज़ का खौफ हुआ है कोई बुरी खबर सुनी है या इम्तहान देने जाना है बच्चों ने तो उससे पहले उनको तकलीफ हो जाती है या और कोई ऐसा इबला दरपेश हो तो उससे दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है और उसमें शिद्दत पाई जाती है उसमें एकोनाइट थर्टी या टू हंड्रेड में भी बहुत मुफीद है वो उसको कंट्रोल में लाती है और इस एस, ऐसी एस, सूरत में नींद भी आ जाती है फिर आराम से तो ये बातें हैं एकोनाइट के मतलब